तब रोहित की मम्मी ने कहा, बेटा देखो, सामने बोर्ड पर लिखा है कि जानवरों को खिलाना मना है। और रोहित की मम्मी ने उससे कहा कि सामने बोर्ड पर देखो, राइट किया हुआ है कि जानवरों को यहाँ पर खिलाना मना है। रोहित ने उनकी बात मान ली। थोड़ा आगे चलकर जब रोहित ने काले मुंह वाले बंदरों को देखा तो उसके पापा ने जानकारी देते हुए कहा कि ये काले मुंह वाले बंदर नहीं, लंगूर है। और उसके बाद वो आगे गए और आगे उन्होंने कुछ काले मुंह वाले बंदरों को देखा। असलियत में वो बंदर नहीं थे, वो क्या थे? लंगूर थे। वे लोग आगे बढ़ते गए। कहीं गेंडा, कहीं हिरन, तो कहीं हाथी दिखाई दिए। और वे लोग आगे जाते गए। उन्होंने क्या क्या देखा? गेंडा, हिरन और हाथी दिखाई दिए। एक पिंजरे में भालू था जो कि शायद गहरी नींद में सो रहा था। और उसके थोड़े दूर एक पिंजरा था जिसमें कौन था? भालू था जो गहरी नींद में सो रहा था। बीचों बीच एक तालाब था जिसके चारों ओर ऊंची रोक का मीनिंग होता है दीवार लगी थी, ताकि कोई तालाब के जीवों को छेड़ न सके। तालाब में सुंदर मछलियाँ, बतखें तैर रही थी। और उसकी थोड़ी दूर क्या था? एक तालाब था जो चिड़ियाघर के बीचों बीच था। तालाब के चारों ओर दीवारें लगी थी ताकि कोई भी व्यक्ति इन तालाब के जीवों को छेड़ न सके। तालाब में और क्या क्या था? मछलियाँ और बतखें थी। कुछ दूरी पर एक बड़ा तालाब था जिसमें मगरमच्छ था। रोहित के पापा ने बताया कि खतरनाक जीव है जो मनुष्य को भी निगल जाता है। और वहाँ से थोड़ी दूर एक दूसरा तालाब था जिसमें कौन था? मगरमच्छ था। और रोहित के पापा ने बताया कि मगरमच्छ रहा वो तो खतरनाक जीव है जो मनुष्य को निगल जाता है। निगल जाता का मीनिंग क्या होता है? खा जाता है। मगरमच्छ रहा वो मनुष्य को भी खा जाता है। अब पक्षियों की बारी थी। पिंजरों में रंग बिरंगे पक्षी अत्यंत सुंदर लग रहे थे। अब तक क्या देखा? सारे पशुओं को देखा। उसके बाद अब आगे गए और आगे क्या थे? पक्षियों थे। और रंग बिरंगे यानी कि डिफरेंट डिफरेंट पक्षी थे और वो बहुत सुंदर थे। मोर, तोता, मैना सभी आकर्षक थे। वहाँ पर मोर, तोता और मैना उससे भी ज़्यादा पक्षी थे। घूमते घूमते शाम हो गई। वे लोग थक चुके थे और वो पूरा दिन चिड़ियाघर घूमे और शाम हो गई और वो लोग बहुत थक गए थे। रोहित ने अपने माता पिता को चिड़ियाघर दिखाने के लिए धन्यवाद कहा और वे लोग घर की ओर चल पड़े। रोहित ने अपने माता पिता को धन्यवाद कहा क्योंकि रोहित की इच्छा थी चिड़ियाघर देखने की और उसके माता पिता उसको चिड़ियाघर दिखाने के लिए ले गए। धन्यवाद का मीनिंग होता है थैंक यू बोला उसने। और वे लोग सारे घर की ओर चल पड़े। रोहित की चिड़ियाघर की सैर अत्यंत रोचक रही। रोहित की चिड़ियाघर की सैर कैसी रही? रोचक यानी कि रुचिपूर्ण, बहुत अच्छी रही। बच्चों, आपको भी चिड़ियाघर की सैर करनी चाहिए। चिड़ियाघर में डिफरेंट डिफरेंट पशु पक्षियों होते, जैसे कि ए लेसन में हमने पढ़ा। क्या क्या था ए लेसन में? बंदर, चीता, शेर, कितने सारे पशुओं थे और पक्षियों भी थे। मोर, तोता, मैना, मछलियाँ, बतखें, कितना कुछ था। आपको भी ये देखने का बहुत मन कर रहा है ना? तो आप लोगों को भी चिड़ियाघर की सैर करने के लिए अवश्य जाना चाहिए। थैंक यू।